It lived around 150 million years ago. Archaeopteryx is the earliest and most primitive bird known. It lived in the Jurassic era and is similar to prehistoric गले लगा लो ना, ओ जाने जा। देखो सीने में कैसे हलचल मची है, ओ साजना पर पापा देखो सीने में कैसे हलचल मची है। माना कि लाइफ बहुत बिजी है, पर कभी-कभी ब्रेक लो, किटकैट खाओ, क्या पता अगला पल तुम्हारे लिए क्या ले आए। किटकैट ब्रेक बनता है।